बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं यासर शाहिद उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा मिलाप उस वक्त हुआ जब एक रोज़ मैं रंजो आलम से चूर शराब खाना में बैठा कदे भर भर के पी रहा था और आंसुओं की लड़ी आंखों से जारी थी। अगली वफाओं के ख्याल से उसने आकर मेरे शाना पर हाथ रख दिया और हमारे दिल फिर मिल गए। हालांकि यह बात मुझे सही तौर पर कभी ना मालूम हुई, लेकिन मुझे यकीन है कि वह मुझसे मोहब्बत करती थी। उसके दिल में मेरे लिए जगह थी, मगर मैंने खुद ही मोहब्बत का खात्मा मोहब्बत से कर दिया। मार्च की हसीन शाम थी। उसने नई नई साइकिल चलानी सीखी थी और अपनी सहेलियों के साथ घूमने जाती। एक रोज़ मुझसे कहा कि मेरे साथ चलो। यह कहकर उसने मुझको वो शर्फ बख्शा जिसे मैं भूल नहीं सकता। तमाम दिन एक ख्वाब की सी हालत मुझ पर तारी रही। मैंने साइकिल साफ की, तेल डाला और बार बार जाके देखता कि कहीं हवा तो नहीं निकल गई। मैंने घड़ियां गिन गिन के काटी और फिर भी आधा घंटा पहले ही निकल खड़ा हुआ। जब मैं उसके हॉस्टल पहुंचा तो बहुत सवेरा था। वक्त काटने को मैं मिलों मारा मारा फिरा, लेकिन वक्त काटे ही ना कटता था। मैं लौट आता और फिर चला जाता। लम्हे सबर अयूबी की तरह गुजर रहे थे। आखिरकार वो आ ही गई और शर्माई हुई हंस हंस के साइकिल पर बैठी। शुरू में तो वो खुद ही के एहसास से डरती रही, लेकिन जब हम शमशान सड़क पर पहुंच गए तो उसका डर निकल गया। तुम तो बड़ी अच्छी साइकिल चलाती हो, मैंने कहा। नहीं, अभी तो डर लगता है, मगर आज नहीं गिरूंगी, तुम बचा लोगे। यह कहकर उसने मेरी तरफ देखा। उसकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखों में नरमी थी, मुझ पर भरोसे और एतमाद का यकीन। मैं ये समझा कि मोहब्बत थी। अगर नहीं भी थी तो क्या, मैं जब तक जीऊंगा ये ख्याल मेरे दिल में पोशीदा रोशनी की तरह छुपा रहेगा और कोई भी इसकी शम्मा को गुल नहीं कर सकता। मैं इस तरह खुशी से फूल गया जैसे मैंने उसके दिल पर काबू पा लिया है और नाज़ा हूँ। इस गुरूर से मैं खुद अपनी निगाह में खुशकिस्मत मालूम होने लगा। थोड़ी देर के बाद वो थक गई। हम पार्क में से गुजर रहे थे और उसने कहा, आओ बैठ जाएं। सूरज गुरूब हो रहा था और उसके शोख रंग आसमान पर बिखरे हुए थे। साइकिलें जमीन पर रख के हम एक विलायती मीटर के तख्ते के पास बैठ गए। वो प्यार और नरमी से बातें करती रही और मैं हर लफ्ज जो उसके मुंह से झड़ता ओस और शहद की तरह पीता रहा। मुझे याद नहीं कि उसने क्या क्या बातें की। मुझे यह भी याद नहीं कि मौजू सखन क्या था, पर अभी तक उसकी गुलाबी साड़ी का रंग मुझे याद है। उसकी उंगलियों की नज़ाकत और विलायती मटर की बस्ती भरी महक। मेरा दिल उसके कदमों पे था और मेरी रूह उस तरह उसकी तरफ बह रही थी जैसे पानी के चश्मे चट्टानों से निकलकर एक अमीक झील में खो जाते हैं। जब मैं मरूं तो मुझे गुलाबी कपड़ों में दफन करना और बहुत से विलायती मटर के फूल मेरे ऊपर डाल देना, उसने अफसरदगी और जज्बे से कहा। मेरा दिल दर्द से सिमट कर एक जिंदान मालूम होने लगा। मेरी आंखों के सामने वो जमाना आ गया जब वो मेरे पास ना होगी और मैं अकेला होऊंगा। ये ख्याल एक तीर की तरह से मेरे जिगर के पार हो गया। आम के दरख्त में एक कोयल दर्द से यकायक कूकी और उसके साथ ही साथ एक मोर की दर्द अंगेज चिंगार सुनाई दी। ऐसी बातें तो मुंह से ना निकालो। न तुम मौत के लिए हो, न मौत तुम्हारे लिए। एक गमगीन मुस्कुराहट उसके चेहरे पे फैल गई और मेरा दिल दुनिया के सब गुलाबों और विलायती मटर के फूलों की मोहब्बत से भर आया। फिर अदा से वो कोहिनियों के बल लेट गई और मेरी तरफ देखा। मेरी आंखें उन हसीन आंखों की चशमक से चकाचौंध हो गई।
उस वक्त वो आंखें मोहब्बत के दो समंदरों की तरह की थीं, जिनकी सतह की वसात निगाह की जद से बाहर थी और उनकी गहराई आंखों की रोशनी से पोशीदा। उन समंदरों में दो मौजें बैक वक्त बल खाती हुई उठीं, एक दूसरे से टकराईं और बहती हुई मेरी रूह की गहराई में उतर गईं। मैं उस लहर के जज्बे में गर्क हो गया। वो मुझे अपनी रूह में बहा ले गई। खुशी से मेरी जुबान पर मोहर लग गई। मेरा जी चाहता था कि कुछ कहूं, कुछ करूं, लेकिन खौफ मुझ पर तारी हो गया। मैंने अपने दिल में कहा कि मुझे अपनी मोहब्बत के इजहार करने का कोई हक नहीं। मैं अपनी मोहब्बत से डरता था। उस एक लम्हा में मैंने मौत और जिंदगी दोनों का मजा चख लिया। दोबारा फिर उसने अपना सर पीछे झुकाया और इस कदर झुकी कि सर जमीन से लग गया। उसके काले बाल हरी हरी घास पर बिखर गए और उसकी गुलाबी साड़ी ने स्याह चांद के गिर्द हाला बना लिया। उसके होंठ कांप रहे थे और उसकी आंखों में बोसा की दावत झलक उठी। मेरा दिल धड़कने लगा। खून पहले तो जोश में आया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह की अमान में। अल्लाह हाफिज़।